खर्राटे आना एक आम बात है, लेकिन बहुत बड़ी प्रॉब्लम भी हो रही है क्योंकि इससे हमारे रिलेशन भी खराब हो जाते हैं। जब हमें प्रॉपर ढंग से नींद नहीं आ पाती तो दूसरे भी हमारी वजह से परेशान होते हैं। लेकिन ये तो एक तरफ की बात है। अगर आप खर्राटे ले रही हैं तो इसका मतलब आपके अंदर भी कहीं ना कहीं ब्लॉकेज है, तो आपको क्लेंजिंग की जरूरत है। इसके लिए मैं आपको 2 प्राणायाम बताऊंगी और एक क्रिया बताऊंगी। आगे बढ़ते हैं, करते हैं। नमस्कार, दिस इज मंजू जैन। वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल योगा विद मंजू। सबसे पहले करेंगे सिंहासन। इसके लिए आ जाएं और घुटनों में थोड़ा गैप कर लें। यह है सिंहासन। दोनों हाथों को आगे की ओर रखें और जो उंगलियों का रुख है वो अपनी तरफ रखना है आपने, और दोनों कलाइयों को आपने मिला लेना है। दोनों कलाइयों को आपने आगे मिला लेना है। जीभ को बाहर निकालें और सामने की ओर देखें, अपने नासागर भाग पर देखें, नॉस्ट्रिल को देखें, नोज को देखें, और आपको सिंह की तरह आवाज करनी है गले से। जीभ को बाहर निकालें, सांस भरें और इनहेल करने के बाद सिंह की तरह गर्जना करते हुए सांस को बाहर निकालना है, और लास्ट में आपने अपनी टमी को स्क्वीज करना है। शुरू करते हैं। जो आया हुआ सलाइवा है उसको निगल लें और अपने गले की अच्छे से मसाज करें। इसको कम से कम आपने 10 से 15 बार करना है। नेक्स्ट हम करेंगे उज्जयी प्राणायाम। उज्जयी प्राणायाम के लिए आप किसी भी क्रॉस लेग पोजीशन में बैठ जाएं। दोनों हाथ ज्ञान मुद्रा में रखेंगे। इसमें क्या करना है, आपकी जो टंग है उसको मोड़कर आपने तालू से लगा लेना है, ऊपर लगा लेना है, और सांस भरें, फिर सांस को बाहर निकाल दें। और सांस बाहर निकालने के बाद जब पूरा सांस निकल जाए आपने अपनी टमी को अंदर स्क्वीज कर देना है, और जितनी देर आप करेंगे वो टमी आपके अंदर स्क्वीज रहेगी। फिर आपने अपने गले को हल्का सा कॉन्ट्रैक्ट करना है, स्क्वीज करना है गले को ऐसे, और फिर खर्राटे लेते हुए आपने सांस को भरना है और खर्राटे छोड़ते हुए ही सांस को आपने बाहर निकालना है। मैं आपको करके दिखाती हूँ। जीभ को मोड़कर तालू से लगा लें, श्वास को बाहर निकालकर टमी को अंदर स्क्वीज कर लें, और जो आप सांस लेंगे, खर्राटे लेंगे, वो गले से हृदय तक और हार्ट से गले तक, आपकी टमी पर उसका असर ना जाए, इम्पैक्ट ना हो। जब आप 1-2 बार करेंगे आपको अच्छे से समझ आ जाएगा। अभी आपको थोड़ा सा मुश्किल लग रहा होगा समझने में। आप मेरे साथ करिए, धीरे धीरे आपको प्रैक्टिस से आ जाएगा। शुरू करते हैं। इसी तरह आपने एक बार में कम से कम 10 बार आपने करना है, और खर्राटे लेते हुए सांस को भरना है और खर्राटे छोड़ते हुए सांस को बाहर निकालना है। धीरे धीरे आपका जो अंदर का पैसेज है वो क्लियर होने लगेगा, ब्लॉकेज खुलने लगेगी गले की। इस प्राणायाम से थायराइड दोष भी दूर होता है। तो आप इसको नियमित रूप से करेंगे तभी आपको इसका लाभ मिलेगा। अगर आप जब 100% अपने काम को देंगे और 100% अपने रिलैक्सेशन को भी दें, मतलब 100% अपने काम को भी दें और 100% अपने आराम को भी दें। कुछ लोग क्या करते हैं,
सिर्फ काम ज़्यादा करते हैं, रात को सोने जाते हैं तब भी अपना काम अपने साथ लेके जाते हैं और दिमाग में भी वो काम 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 करते रहते हैं। कुछ लोग को रिलैक्स पसंद होता है कि वो सिर्फ आराम ही आराम करते रहते, काम कम करते हैं। यहाँ पर आपने क्या करना है, अगर आप योगा कर रहे हैं, प्राणायाम कर रहे हैं, उसको आपने 100% देना है, तभी आपको, और करने के बाद थोड़ा सा आपने रिलैक्सेशन भी जरूरी है। 10 बार आप करें, कुछ देर रुकें, फिर थोड़ी देर बाद फिर शुरू कर दें। 100% अपने वर्क को दीजिए और 100% अपने रिलैक्सेशन को दीजिए, तभी उसका 100% रिजल्ट मिलता है। नेक्स्ट करेंगे विरेचित क्रिया। विरेचित प्राणायाम में आपने क्या करना है, अपने दोनों हाथों को ऐसे रखें और इसमें आपने क्या करना है, अपने सांस को बाहर फेंकना है पूरा शक्ति लगाकर। सांस बीच में नहीं लेना, एक बार सांस ले ले, सांस अपने आप ही स्वतः ही आएगा। क्या करना है इसमें, इसको आप खड़े होकर भी कर सकते हैं, बैठकर भी कर सकते हैं, कुर्सी पर बैठकर भी कर सकते हैं, जैसे मर्जी, जैसे आपको इजी लगे वैसे करें। रिलैक्स, एक बार में आप कम से कम 100 बार करें, फिर रिलैक्स करें, फिर दूसरी बार करें। इसी तरह आपने इसके कम से कम 2 या 3 सेट तो करने हैं। स्टार्टिंग में आप 100 से शुरू करें, धीरे धीरे अपनी आवृत्तियों को आप बढ़ाएं। आप देखेंगे विद इन अ वीक आपके सामने रिजल्ट होगा। आपने क्या करना है, जैसे आपको बहुत ज़्यादा गरिष्ठ भोजन नहीं खाना है, ना ज़्यादा तला हुआ नहीं खाना है, ना ज़्यादा बाजार का खाना है, मैदा वगैरह आपने बिल्कुल भी नहीं खाना है। रात को आप जल्दी सोएं, 7 बजे तक आप अपना खाना खा लें। उसके बाद मतलब देर से खाना नहीं खाना है। उससे क्या होता है, जब आपको खाना डाइजेस्ट नहीं होता, आप अपने बेड पर चले जाते हैं और आपको अच्छी नींद भी नहीं आती, साउंड स्लीप भी नहीं आती इसकी वजह से, जिसकी वजह से आप खराटे लेते हैं। जब आपको साउंड स्लीप आएगी ना, आपको कभी खराटे नहीं आएंगे। तो इसके लिए थोड़ा सा आपको अपने लाइफस्टाइल में इम्प्रूवमेंट करना होगा, कुछ चेंजेस करने होंगे, तभी आप 100% इस स्नोरिंग की प्रॉब्लम से निजात पाएंगे। आई होप सो आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब माय चैनल, ताकि अगली वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक समय से पहुंचती रहे। और अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा हो तो इसको शेयर ज़रूर कीजिएगा अपनों के साथ। अगली वीडियो में फिर मिलेंगे, तब तक के लिए